ये कैनन एप्सन का L3250 प्रिंटर है। इसमें देखिए ब्लैक जब स्कैन करते हैं ना जेरोक्स, तो देखिए इसमें लाइन आएगा। ये जो लाइन देख रहे हैं ना, गैप छोड़ छोड़ के आ रहा है, ये देखिए। लेकिन यही चीज़ जब हम कलर जेरोक्स करते हैं, ठीक है, नहीं आ रहा है। ये देखिए इसमें नहीं आया, ठीक है।